खुद भी इस उत्सव में हर साल शामिल होते हो एक नौजवान होने के नाते ये उत्सव के मामले में आप लोग क्या कहना चाहो सबसे पहले जो आपके व्यूअर्स हैं उनको अजहा का बहुत बहुत मुबारकबाद देखिए जैसा कि हमारे अंजमन फलामसिमिन के सदर हमारे इलाके के सीनियर उन्होंने आपको तफसील तरीके से बताया कि आज का त्यौहार कैसा क्या है किस मौके पे होता है और इसका इतिहास क्या है सबसे बड़ी बात यह, है ये त्यौहार जो है सेक्रीफाइस का त्यौहार है सेक्रीफाइस मतलब सेक्रीफाइज होना चाहिए मन में अगर किसी किसी में कोई दुविधा है उसका सेक्रीफाइस होना चाहिए एक दूसरे से जो तनाज़ा है उसका सेक्रीफाइस होना चाहिए अगर मन में किसी किसी में कोई कि खलिस है ईगो है एटीच्यूड है जैसे हमारे इमाम साहब ने आज अपने तकरीर में कहा सिर्फ जानवर की कुर्बानी नहीं होनी चाहिए ये इन सभी चीज़ों की भी कुर्बानी होनी चाहिए कहने का मतलब ये है कि आज का जो दौर चल रहा है सभी जो हैं हमारे बरादर ने वतन हैं जो हमारे हिंदू भाई हैं सिख हैं क्रिश्चन हैं सारे लोग हम लोग मिलकर आज का त्यौहार मनाएंगे और जिस तरीके से हम लोग इस त्यौहार में एक मैसेज देते हैं कि एक एक त्यौहार जो है ये सक्रीफाइस का त्यौहार है उसी तरीके से सिर्फ जानवरों की कुर्बानी नहीं होनी चाहिए इन सभी चीज़ों का भी कुर्बानी होनी चाहिए और हमारे जो नौजवान हैं खास तौर से जो हम लोग के नस्ल के हैं या हम लोग से जो नौजवान पीढ़ी के लोग हैं उनको आज के दिन का इतिहास पता होना चाहिए और एक ही मैसेज होना चाहिए कि सबको मिलजुल कर रहना चाहिए सबको सबका त्यौहार मिलजुल कर करना चाहिए हमारे बरदर वदन का त्यौहार है तो हम लोग उसमें रहें हम लोगों के त्यौहार में वो लोग आएँ और सेक्रीफाइस जो है गलत चीज़ों का होना चाहिए जो मन में मतभेद मुटाव है उन सभी चीज़ों का सेक्रीफाइस होना चाहिए

কেসরি হাউস হাউস এবং কেসরি লাইট হাউস নিজেদের রান্নাঘরকে আরো অত্যাধুনিকভাবে সাজাতে সমস্ত কিছু পেতে চলে আসুন নৈহাটি গৌরীপুর চৌমাথা বাজার কেসরি লাইট হাউস